दोस्तों अगर आप भी न्यू रिंगटोन्स खोज रहे हो तो ये वीडियो आप सभी के लिए। अगर आप भी दोस्तों यूट्यूब या गूगल पे सर्च करते हो ट्रेंडिंग रिंगटोन्स, न्यू रिंगटोन्स, लव रिंगटोन्स, सैड रिंगटोन्स, एटीट्यूड रिंगटोन्स, तो ये वाली वीडियो आप सभी के लिए है। पूरा वीडियो को देखना। यहाँ पर दोस्तों आप सभी को एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जहाँ पर दोस्तों आप सभी को ढेरों सारी रिंगटोन्स मिलेंगी और दोस्तों उस रिंगटोन्स को लगा करके आप सबको चौंका सकते हो। अगर आपके मोबाइल पर दोस्तों किसी का भी कॉल आएगा तो वो बंदा चौंक जाएगा और आपसे वो पूछेगा कि भाई ये रिंगटोन्स कहाँ से लाए हो, जरा मुझे भी बता दो। एक बहुत ही कमाल की आप सभी को ट्रिक बताएंगे जहां पर दोस्तों आप सभी को हजारों की संख्या में नई नई रिंगटोन्स वो भी 2021 की मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप सभी को इस नए और लेटेस्ट ट्रिक के बारे में बता देते हैं। इससे पहले दोस्तों आप सभी को क्या करना है, वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट यहाँ से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो यहाँ से सब्सक्राइब करके इस घंटी को भी ऑल नोटिफिकेशन के लिए सेलेक्ट कर दीजिए और इस वीडियो को दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कर दीजिए। ये सब बिल्कुल फ्री होता है। अब दोस्तों आप सभी को एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, तो यहाँ से क्लिक करके यहाँ पर आ जाना, एप्लीकेशन पे क्लिक करना। यहाँ पर लिंक आप सभी को मिलेगा, इस लिंक पे क्लिक करना एंड लिंक पे क्लिक करने के बाद यहाँ से दोस्तों आप प्ले स्टोर में डायरेक्ट चले जाओगे। यहाँ से दोस्तों आप डायरेक्ट प्ले स्टोर में चले जाओगे और यहाँ पर आप सभी को एक एप्लीकेशन मिल जाएगा। ठीक है, उस एप्लीकेशन को आप सभी को यहाँ से, जैसे कि यहाँ देख सकते हो प्ले स्टोर में आ चुके हैं एंड इस एप्लीकेशन को आप सभी को ओपन करना है। यहाँ पर मैं ओपन करके आप सभी को दिखाता हूँ। ये ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप सभी को इतनी सारी रिंगटोन्स मिल जाएंगी बॉलीवुड्स की, जिसको दोस्तों आप सुन करके सभी को चौंका सकते हो। कमाल कमाल के यहाँ पर आप सभी को रिंगटोन्स मिलने वाले। कुछ सुना देता हूँ रिंगटोन्स आप सभी को। मतलब दोस्तों उम्मीद से ज़्यादा यहाँ पर आप सभी को रिंगटोन्स मिलने वाली है। तो ये एप्लीकेशन को दोस्तों आप जरूर एक बार ट्राई करना, आप सभी को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। उम्मीद है आप सभी को वीडियो अच्छी लगी। मिलते हैं आप सभी से अगले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।